हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल राइटिंग स्किल। आज मैं आप सबके लिए वर्कशीट लेकर आई हूँ। लुक एट द पिक्चर्स एंड राइट द मिसिंग लेटर्स। पिक्चर को देखकर हमें मिसिंग लेटर्स फिल करने हैं। GROOM, ग्रूम। BOOK, बुक। MOON, moon। BROOM, broom। HOOK, hook। WOOD, wood। SP, यहाँ पर क्या आएगा? यहाँ आएगा OON, spoon। POOL, pool। COOK, cook। Next question is rearrange the letters and write the correct word। letters आगे पीछे लिखे हुए हैं, इन्हें एक मीनिंगफुल वर्ड बनाना है। इसमें दो वर्ड बन सकते हैं। फर्स्ट वर्ड इज LOOP, loop। WOOD, wood। ZOO, zoo। COOK, cook। ROOT, root। फर्स्ट लेटर में एक और वर्ड बन सकता है POOL, pool। थैंक्स फॉर वॉचिंग।